हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, इट्स बीन वेरी लॉन्ग या मोस्टली मुझे लगता है मेरी वीडियोस इसी तरह स्टार्ट हो रही होती हैं, बट यू गाइज आर वॉचिंग अ व्लॉग विच वॉज रिकॉर्डेड आई बिलीव सो 2 months ago. A lot has happened during this time. When we shot this video we were in Alan, but now we are living in Dubai, so enjoy this vlog and I'll catch you in a bit. Good morning, day 2 in Dubai. आज हमारी इट्स आई गेस 1:30. अभी मैं कपड़े आयरन करने के लिए लिए हैं, वो करके उसके बाद जो है हम नाश्ता करेंगे. नाश्ता करने के बाद हम लोग जाएंगे बीच जाएंगे, उसके बाद होटल आएंगे, चेंज करेंगे और फिर रज़ा ने पता नहीं क्या प्लान किया हुआ है. वो रज़ा जो है आते हैं तो बताएंगे. सो फ़िलहाल आज का यही प्लान है. और रात को हमने काफ़ी सारी शॉपिंग की, काफ़ी सारी नहीं बट अच्छी शॉपिंग की डेरा सिटी सेंटर से, विच आई विल शो यू गाइज लेटर और आई कैन शो यू नाउ सिंस रज़ा इज़ आउट. बॉडी वर्क से कुछ चीज़ें ली थी, इतनी अमेजिंग वहाँ पे सेल थी और लोग टूटे पड़े थे, लिटरली वहाँ पे टूटे पड़े थे. इसको मैं यहाँ सेट करती हूँ. ओके, दिस इज़ फाइन. सो हमने बात एंड बॉडी वर्क से कुछ चीज़ें ली थी. वहाँ पे बहुत अमेजिंग सेल थी. मुझे रज़ा ने बताया कि लोग जो है ना वहाँ से जब ऑफ लगता है वहाँ पे जो है बॉडी वॉश, मिस्ट, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा उठा लेते हैं और वाकई में बहुत अच्छी थी. तो हमने भी कुछ चीज़ें ली थी वहाँ से. हमने ये लिया था चेरी ब्लॉसम बॉडी लोशन. इसकी स्मेल बहुत डिवाइन थी, बहुत अच्छा लगे. उसके बाद हमारे पास है, उसके बाद हमने ये लिया था बाथ एंड बॉडी वर्क्स हैंड सोप. दिस इज़ इन ब्लैकबेरीज एंड बेसिल. टू गुड, बहुत अच्छा लगे भी. उसके बाद हमने लिया था एक और बाथ एंड बॉडी वर्क्स का हैंड सोप, स्वीट मिंट एंड रेन, स्प्रेड लव नॉट जर्म्स, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो ये तीनों हमने चीज़ें ली थी जो कि हमें काफ़ी रीज़नेबल मिल गई थी. मेरे ख्याल से 55 दिरहम में ये तीनों चीज़ें मिल गई थी हमें, तो विच इज़ नॉट अ बैड डील, राइट. मैं वहाँ पे लोगों शॉपर्स देख रही थी, इतने बड़े शॉपर्स थे और मैं सोच रही थी यार इतना क्या करते हैं ये लोग, क्या कितना यूज़ करेंगे यार, मतलब. लेकिन बाथ एंड बॉडी वर्क्स बॉडी शॉप से ज़्यादा बेटर था. उसके अलावा रज़ा ने जुकीनी से अपने वो लिए क्या नाम है शूज़, जिसके क्लिप्स मैंने शायद डाले थे. जिसके क्लिप्स मैंने डाले हुए हैं, तो वो रज़ा खुद ही पहन के दिखा देंगे आपको. वहाँ से शूज़ लिए थे. उसके अलावा क्या लिया ये था, उसके अलावा एक ब्रांड था वहाँ पे. अच्छा, सिटी सेंटर में ना बहुत मज़े की चीज़ है कि वहाँ पे इस तरह शॉप्स नहीं है, ItsAnam है, उसी तरह वहाँ पे आउटलेट स्टोर्स भी हैं उनके, जहाँ पे पता नहीं अफोर्डेबल स्टोर के नाम से, कोई किस स्टोर के नाम से है. तो वहाँ पे हर ब्रांड की चीज़ें थी. स्टीव मेडन की मुझे हील्स चाहिए थी. वो हील्स जो हैं बेसिकली वो 400 या 700 दिरहम्स की हैं और वो वहाँ से 75 में थी. तो मुझे चाहिए थी बट मेरा अनफॉर्चुनेटली उसमें साइज़ नहीं था, तो मैंने ली नहीं. बट बहुत अच्छे थे, मतलब मैं बड़ी इम्प्रेस हुई कि इस तरह की चीज़ें हैं. एक और भी रज़ा ने मुझे स्टोर बताया जहाँ पे हम जाएंगे, लेकिन अभी नहीं, आज के प्लान्स डिफरेंट है. तो यही प्लान है कि बस अभी नाश्ता करना है, फिर उसके बाद कपड़ा आयरन करना है और रेडी होना है और बीच जाना है. सो स्टे ट्यून्ड फॉर द डे 2 एडवेंचर्स. आई गेस रज़ा इज़ हियर. फर्स्ट प्लान ये था कि हम लोग सनसेट से पहले बीच पे पहुँचें और लड़कियों को तैयार होने में टाइम लगता है और मुझे टाइम लग गया, तो बस तैयार होते होते निकलते देर हो गई. एंड रज़ा वाज काइंड मैड एट मी. look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh.
best thing in your life. Way oh, way oh, oh. You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Okay, we just came back from beach. Which beach? Burj Al Arab Beach. Burj Al Arab Beach. Next to Burj Al Arab. Yes, next to Burj Al Arab Beach. मैंने अपना आउटफिट नहीं दिखाया. ये था जी मेरा बीच आउटफिट. ये हमने मंगवाई थी शीन से. बहुत प्रिटी सी मैक्सी थी. और स्लीपर्स मैंने अपने वही पहने क्योंकि ये अच्छे लग रहे थे. बीच पे ये सूट करते हैं. तो अब हमने चेंज करना है और फिर हमने जाना है कहाँ? Now we're going to Dubai Mall. We are going to Dubai Mall. Okay. Burj Khalifa. All right. And see the dancing fountain. Cool. Afterwards, we're going for dinner at Palm Jumeirah. Palm Jumeirah for dinner. Yes. Right. Okay. साहब ये पहनने लगे हैं और मेरा ये है आउटफिट जो कि हमने लिया है ज़ारा से. Yes. It was on sale by the way. और ये टक इन होगी शर्ट जो कि रज़ा को लगता है टक इन अच्छी नहीं लगेगी but we'll see. Yeah. Okay, so when you come to Dubai Mall, यहाँ पे जो major attraction है वो यहाँ का aquarium, which is considered as one of the biggest aquariums in the world, I guess so. After that कुछ major attractions हैं यहाँ पे. Apple Store है और वो brands जिनका आपने कभी नाम भी नहीं सुना होगा you will find here. And the major attraction is the dancing fountain. Okay, fast forward to the dinner. We went to Palm Jumeirah at Al Safadi. It's a Lebanese restaurant. Yeah. एक्चुअली मैंने वहाँ पर 2-3 दफ़ा खाया. मुझे भूल भी गया कि वो लेबनीज़ रेस्टोरेंट है कि नहीं. एनीवे वहाँ का ये शॉर्मा प्लेटर था एंड मिक्स ग्रिल हमने लिया था एंड मिंट मार्गरेटा वाज मामा मिया टू गुड. लेट्स गो. टाइम टू चेक आउट. यस. Okay, then we went straight to Nayab Handi to have lunch because breakfast का time गुजर चुका था and I kid you not, they have the best Pakistani food. So this is our day 3 in Dubai. आज हमारा ऑफिशियल लास्ट है यहाँ पे. नाश्ता हमने कर लिया है. नाश्ता कम खाना. अब हमने स्टारबक्स से कॉफ़ी ली है जो कि बहुत अभी गर्म है, अभी पी नहीं सकते. So हमारा नेक्स्ट स्टॉप है IKEA. Yes, now we're going to IKEA in Jabal Ali, the biggest IKEA in Dubai. IKEA जाना है अपने घर की कुछ चीज़ें वगैरह लेने के लिए. तो देखते हैं कि क्या कुछ मिलता है वहाँ पे. हम अलैन में भी है IKEA ऑब्वियसली, बट वहाँ पे हम इसलिए नहीं गए क्योंकि ये IKEA जो है मेन IKEA यहाँ का. Main IKEA यहाँ पे अलैन में है, but it's a small store. Okay. The main one is here. This is the biggest one. Then the second biggest is in Abu Dhabi. Okay. तो अबू धाबी का हमने नहीं देखा हुआ. मैं तो खैर कोई भी नहीं देखा हुआ. We'll go there. हाँ. तो या ये प्लान है आज का. हम बहुत मज़े की धूप है. और या Okay, so when you go to IKEA for the very first time, you get lost. और even आप बाद में भी जाओ तो आप literally चीज़ें इतना attract करती हैं आपको, from living room, from bedroom, kitchen, even एक single nail भी लगा हुआ है तो उस पर price tag है and everything was just so fantastic, so beautiful कि बस बंदे दिल करता है ये भी ले लें, ये भी ले लें, ये भी ले लें. So we spent 4 hours there and we were still not over it, but हमने कुछ चीज़ें ख़रीदी और फिर हमने वहाँ से निकलने की 4 hours हो गए अभी तक IKEA में ही फिर रहे हैं. This guy is shopping like crazy. Look at the stuff. I'm shopping crazy. Really? कितने मज़े का हमारा day 3 दुबई में. Yes.
मेरे पाँव की ना बैंड बज गई, बैंड। किसने कहा था कि हील्स पहन लो आज? लाइक ब्लॉक हील्स हैं, बहुत कंफर्टेबल हैं। दुबई मॉल में फिरी हूँ मैं, बट बैंड बज गया। ओके, 4-5 घंटे IKEA में ख्वार होने के बाद फिर भी हमारे अंदर एनर्जी थी कि हम मॉल आए और हमने यहाँ पे आके शॉपिंग की। आई बिलीव ये आउटलेट मॉल था, या यहाँ से कुछ चीज़ें हमने ख़रीदी थी। वी हैड अ गुड शॉपिंग डे एट दुबई आउटलेट मॉल। Now we are at Starbucks and having our coffee. Prasad didn't like his coffee. वो अब चेंज कराने के, but we had a good day. हम दोनों ने शूज़ लिए यहाँ से, और क्या किया, बहुत सारी चीज़ें ली। आज बहुत शॉपिंग हो गई है। नहीं बने? हाँ हाँ, अब सही है। वैसे पहले पानी लग रहा था, मैंने 2 सिप ली, मैंने कहा शायद मेरा टेस्ट खराब हुआ। ना पानी था। So guys, that was the video. I hope you guys liked it and enjoyed it. If you don't forget to give it a big thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. I'm planning more content for the YouTube, so if you have any suggestions, drop down in the comments and I'll see you in the next video. Till then, bye.